सर्दी खांसी से राहत के लिए शहद और अदरक का रस बहुत ही फ़ायदेमंद कॉम्बिनेशन है। शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने में मदद करते हैं। वहीं अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो गले और छाती की सूजन को कम करने में मदद करते हैं। तो अदरक और शहद का कॉम्बिनेशन सर्दी और खांसी से बनने वाले बैक्टीरिया और वायरस को ख़त्म करने में, गले और छाती की सूजन को कम करने में और आपके गले को राहत देने में मदद करेगा।